और कुछ नहीं सर। आपकी हेल्प डेस्क दिखाने चले आए हम। तो यार मैं तो हूँ नहीं वहाँ पे, मैं तो विशेष काम से आउट ऑफ स्टेशन हूँ। हम कह रहे थे आपको कोई दिक्कत है पानी बहुत कमी है, हमने कहा आज आवश्यकता पानी खत्म करते हैं। हमने उल्चो का हमने थोड़ा थोड़ा ना धो लिया जाए, हम तो सैले लोवर बनियान पहन के आए। भैया नमस्कार। हेलो हेलो, यहाँ से वहाँ तक की फोटो आ जाए। हेलो लिख के डालो बढ़िया। हेलो समझते नहीं हो बात को।